तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि मूवी में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट को कैसे रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 1 दोस्तों, हार्ट बीट को कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है जो कि एक ढक्कन की मदद से किया जाता है। नंबर 2 दोस्तों, बारिश के जो कि एक प्लास्टिक की थैली की मदद से किया जाता है जो कि बहुत ही गजब है। और दोस्तों तीसरा ट्रिक जानने से पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में अपनी एज जरूर बता के जाना। दोस्तों नंबर 3 दोस्तों, एयरक्राफ्ट के साउंड को कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है। एक टायर पर कुछ इस तरीके से कार्डबोर्ड के पेपर को कुछ इस तरीके से रख के साउंड इफेक्ट किया जाता है एयरक्राफ्ट का।